एक चांस मेरा, बाकी बात तू कर ले, ठीक है? ठीक है, ज्यादा तो नहीं जीत यार। मैं जीत जाते तो देख एक मेरे हाँ स्पीड बढ़ाऊं तुम्हारी। ना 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 ना, ये गेम खराब करवाओ तू यार। ये तेरा तो मैं बड़ा ही ना तो याद है आउट बच गई। जल्दी आउट करवाने की सोच रहा तू? बच गई मोतिया दे दे। मामा मामा मोतिया दे दे। एक सेकंड का लास्ट, टेक है वन चांस मोर चांस, एक और चांस बनाओ ना। किधर जा रही गाड़ी, किधर जा रही है? सही जा रही है? अरे साली ला बस तो मोर दे दो। अब मोर दे दो। देखते हैं क्या करता है। पेट्रोल बनने के नहीं है नहीं यहाँ से नहीं बे, जिंदा ही हो भैया देखी हूँ। कंटिन्यू। पता नहीं बे यार कैसी बात करता है? हंती बहुत स्मार्ट बनता है एक रैपट में ना। अरे यार शुरू थी अच्छा ले चलो। शुरू। हाँ स्पीड से क्यों निकाल रहा है? गेम हारो तू समझ ले, मैं तेरे लिए मोबाइल ये समझ ले। अरे मामा ये और तो मैं खेल लो तब भी गुली कर रहा हूँ मैं घर पे। अबे निकालना। अब सीधा सही है। सीधो ना, और क्या है? आराम आराम से निकाल, तो तेरी तरह थोड़ी स्पीड से करते हैं। बच्चे तो रहे स्लो स्लो ले चल, स्लो स्लो। इतनी स्पीड स्पीड और स्मार्टनेस दिखाओ ना तो समझ ले तू गयो बस। देख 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 आदमी कति हद है यार तेरे से भी। तेरे लड़ा ले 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 सिट। ले बस भाई, आगे निकाल आगे निकाल। अबे आगे निकाल आगे निकाल साली। ओ सुपर, ओ माय गॉड, ओरे भाई गाड़ी उड़ा दी तूने तो यार हिमांशु। ओ भाई उड़ा दी। रियली? चल अब नीचे तो कर ले। अरे तो जाओ नीचे। रुक रुक रुक, अभी नीचे, अभी रुक जा। नीचे तो आ रही है। लो है वो। चलेगा। नीचे तो है नीचे रह तो गई। कर दी। ये क्या कवाड़ा है बे? गेम पता ना कैसे बना कर आजकल। रुक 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 रुक। हाथ अलग कर। क्या बकवास है? रिस्टार्ट कर दे और अब दूर रहिए, रैपट बजा दूंगा मैं। तेरे गेम खेलना आवे ना, आजा मैं करके देख। 2 1। गर्मी लगने लगी कमरा में तो यार। ठंडा लगा रही है मामा, मुझे तुम ना ठहरे हुए ठंडा लगा रही है तो कंबल डाल रखे दो दो, फिर भी ठंड लग रही है। बहन की लोड़िया तो गर्मी लग रही है। ठंड लगा रही है क्या बोला तेरे जोन सोने में फायदे ना कुछ और बजे भैया, मैं तो आराम आराम से चलाऊंगा। मैं न समझी मामा जे 1500 चल रहा है ना जीत रहा है जी। ओ माय गॉड, वो तो तेरा डरी गाड़ी सेने अंदर बच तो रहे भाई यार ये क्या है? गेम साले पता नहीं इतना खतरनाक क्यों बनाते हैं। डर तो लग रहा, फंस गई गाड़ी। ओ भाई अरे वाह, ये टैक्टिक बढ़िया यार हिमांशु है। फांसी यही तो लटा रहा ओ भाई बच रहे। क्या सीन है?
अरे नहीं बढ़िया नहीं। यार किसने ऐड बनाया गेम भाई, मेरी तो बुरा हाल हो लिया है के। चल ठीक है। जो जीत रहे ना वो संता बहुत है। कंटिन्यू सुपर। ओके कंटिन्यू। एडवर्टाइजमेंट रिमूव एड। 1 लेट्स गो। थोड़ा पैसा इसे पैसा भी मिला करें हैं। अरे भाई पैसा नहीं तुम तो। ओरे भाई, ओरे पैसों की तो बरसात होली भाई। सिट बरसात है रही तुम्हारी, है नहीं बरसात। अब बारे टेला नहीं मामा। 1 सेकंड 1 सेकंड 1 सेकंड, अभी मेरी बारी है। ओ जो हाँ गलती कर दी ना वो मैंने। पैसा ले लेना। पैसा लेगा हूँ भी कैसे। अरे भाई मैं तो यार मतलब अभी मैं इतना एक्सपर्ट ना हूँ ना। गाड़ी बहुत खतरनाक है हमारी ना, स्मार्ट गाड़ी है। गेम एक सेकंड और ना, चांस के ऊपर है भाई। जो फिनिश कर दे मतलब हारा है वो फिर अगली बार है ना, ठीक है। और फिलहाल ये तू बालक है, तेरे लिए सही ना खेलना ज़्यादा गेम, समझ रहा है। और वैसे भी तेरी चोट लगी हुई है। 3-4 चलाया उससे। का 3-4 चला है, 2 चलाए। जब तेरे टांगे कट रहे तू रो रो डर दे रो तेरे, जब तू तेरे टांगे कट रहेगा वास्तव में रो रो। मैं तो ये समझ रहा हूँ जैसे मैंने कल लगाई नहीं क्या कि टांगे कटवाऊंगा तो मैं ऐसे मतलब तेजी तेजी से धैर धैर। भाई ओए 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 मेरे भाई प्लीज, मैं रैपट बजा दूंगा ये मान ले। अरे तेरा पूरा बॉल तो स्पीड बढ़ा दूँ भाई, स्पीड वाला सिस्टम नहीं है कुछ यहाँ पे। अरे साला पीछे पे आया मामा बोल रास्ता पर बोल रिल्ली बोलने रिल्ली रास्ता। भाई डर सा लग रहा है, तो वहाँ से बचा लेंगे। अरे वाह अरे वाह। ओए अब तो मजे से घूमो, अब तो यहाँ के मजे से घुस जाओ। अरे घुस जा या मैं कौन बोल भाई। मैं तेरे लिए सही ना, तू बालक है यार, आँख खराब हो जाएंगी तेरी। मामा एक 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 ना ना लास्ट लास्ट चांस लास्ट चांस लास्ट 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 मेरा लास्ट। अरे ये क्या जलाती साला ये तई मामा एक ए मामा ना एक ना मत ये टेलन दियो फिर 4 दिन बना 4 दिन बना आदमी अब तो ये समझ रहा है। ले अरे भाई भाई बहुत असर। अरे सुपर भाई सुपर दे दो मामू तू यार मेरा ब्लेड मार दे दो। ओए ऐसी नो ये पेरिटी तरह आ जाए। चल मैं स्पीड बढ़ा दे रहा हूँ। मामा ना है चारू फुटा रास्ता दे दीजिए। ये रेडी जी राइट टर्न। पीछे तो ले लूं। हाँ अब निकालियो, मैं स्पीड बढ़ाऊंगा तेरी, तूने भी तो गेम खराब करो ना मेरा।
मामा ना है मामा। मामा अल्लाह पूरा फिट। अरे मामा ने कर दे स्पीड जीत गया तुम। तो जीत गया तो लफड़ा है रो हीरा थोड़े ना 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 खुला हुआ है यार अभी थोड़े रो। अरे मैं चौथा सौ जब भी चेहरा जब भी दो मैं बात इस स्पीड तेरे रद्द में जीत गया तो मैंने इस स्पीड ते बना दी मां वाला मां ने छड़ दी अम्मा गो गो मतलब क्या होता है बताओ। फ्रूट वाले बस मामा बस रोक ले एक और स्पीड से ले बस बस पूरा सिट। ज्यादा स्पीड से मत दिखाया करो बेटा तुम स्मार्ट तो हो मगर बुद्धि से ना हो बॉडी से स्मार्ट हो बस। चल बच्चे तो दाई मामा पेड़ मार ले मैंने मामा पूरा रास्ता बोल रही अरे ये गड्ढे तो में रास्ते हैं ये तो यार रास्ता तक ना देख रही। ए मामा मामा ज्यादा ना घुमाऊंगा टेंशन ना ले तू तू अपनी तरफ से अपना कंट्रोल रख पीछे पीछे मामा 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 ना मामा तुम अच्छे हैं मामा। चल ठीक है चल ठीक है ना चल ठीक है चल ठीक है ना मामा अरे हाँ मामा ना है मामा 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 अब तो घुसेड़ दूं हाँ नहीं बिना मोड़े बैक कर रुक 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 ले तो I will मुझे land it. फंसवा दो बच रहे दिस इज अ राजपूत बॉय। मोटा ना हूँ। चल ठीक है अब स्विच ऑफ कर दे मोबाइल है ना स्विच ऑफ चार्जिंग पे लगा दे।